क्या तुमने कभी सोचा कुछ लोग सोते हुए खर्राटे लेते हैं? देखो, नॉर्मली जब हम सांस लेते हैं तो हवा नाक या मुंह से होते हुए गले तक जाती है और वाइन पाइप से होते हुए लंग्स तक जाती है। जब हम जागते हैं तब हमारे बॉडी का हर एक मसल्स अच्छे से काम कर रहा होता है, कोई भी रिलैक्स कंडीशन में नहीं होता। पर जब हम सोते हैं तो हमारे बॉडी के मसल्स रिलैक्स हो जाते हैं, मतलब गले के भी मसल्स रिलैक्स हो जाते हैं। इसकी वजह से जहाँ से हवा आती है वो जगह नैरो हो जाती है। अब होगा ये कि जब हवा अंदर आएगी तो जगह कम होने की वजह से प्रेशर बनाएगी और प्रेशर की वजह से मसल्स वाइब्रेट होने लगेगी। और फिर क्या, खर्राटे लो और सोते रहो। इसी तरह के नॉलेजेबल वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करना ना भूले प्रोफेसर मेड को।